हेलो गाइस, सो वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो गाइस, क्या आपको पता है कि 15 अप्रैल 2024 मंडे को शिवपुरी नाम की इंडिया की एक डिस्ट्रिक्ट में एक चीज़ हुई। इस इमेज के अंदर आप ब्लैक से शिवपुरी को देख सकते हैं, जो कि एक हार्ट ऑफ द इंडिया स्टेट है, यानी कि मध्य प्रदेश में है। तो इसके अंदर एक ऐसी चीज़ हुई जिसे सुन के आपके होश उड़ जाएंगे। तो इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर हाल ही में एक बहुत ज़्यादा और लाउड आवाज़ सुनाई दी गई है, जिससे सुनने में आ रहा है कि लिटरली लोगों के घर के शीशे तक टूट गए हैं। और ये आवाज़ इतनी भयानक थी कि ये सिर्फ शिवपुरी की डिस्ट्रिक्ट के एरिया में नहीं, ये उससे बहुत किलोमीटर्स दूर, ज़्यादा दूर बहुत सारे एरियाज़ में भी सुनी गई है। ये सच में बहुत कमाल की बात है और समझ में नहीं आ रहा है किसी को भी आखिर ये क्या था। तो इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आज हम इस वीडियो में देने वाले हैं और पता लगाने वाले हैं कि आखिर ये क्या था। क्या ये सच में एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन था या फिर क्या था। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो बात है अप्रैल 15, 2024 की। शिवपुरी एक डिस्ट्रिक्ट जो कि अपनी हेरिटेज, हिस्ट्री और नेचुरल ब्यूटी के लिए जाना जाता है, उसके अंदर उसका सामना होता है एक बहुत ज़्यादा लाउड नॉइज़ से। तो आखिर ये नॉइज़ थी क्या, ये इतनी ज़्यादा पावरफुल कैसे थी कि इसने लिटरली लोगों के घर के शीशे तक तोड़ दिए और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा पूरी की पूरी डिस्ट्रिक्ट को। सो व्हाट वाज द रीज़न बिहाइंड दिस? द रीज़न वाज IAF, इंडियन एयरफोर्स। तो बात है 1959 यानी बहुत साल पहले की। तब का रशिया यानी कि उसका टाइम का सोवियत यूनियन ने बनाया एक एयरक्राफ्ट जिसका नाम था MiG-21, जो कि एक सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट था। 1959 से 1985 तक प्रोडक्शन हुई इसकी और हमेशा से ये इंडिया के लिए एक प्राइड और सम्मान रहा है। इंडिया को इसने बहुत मदद करी है, चाहे फिर वो कोई भी वॉर हो, चाहे फिर वो इंडो पाकिस्तान वॉर हो या फिर इंडिया ने आज तक इतनी सारी वॉर लड़ी है वो हो। तो ये असल में बात है कि ग्वालियर एयरफोर्स बेस से 9:45 AM को उस दिन भेजा गया इस सैटेलाइट को पूरा टेस्टिंग और इस टेस्टिंग के वक्त लोगों को बहुत ज़्यादा लाउड नॉइज सुनने को मिली, क्योंकि ये एक सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट था और इसकी इतनी ज़्यादा वॉइस की वजह से कि बहुत लोगों को बहुत परेशानी आई और यही था इस सब का रीज़न। तो गाइस, आपको ये वीडियो कैसे लगी और इससे अगर आपको कुछ नया जानने का के लिए मिला हो तो फिर इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।